Hello students, welcome back. Welcome to Easy Biology tutorial. We were already discussing with the topic that is DNA structure. We are continuing with the chapter Molecular Basis of Inheritance, and we had started the chapter Genetics and Evolution. In the unit Genetics and Evolution, evolution chapter has been excluded from the CBSE's side this time. So let us read about the structure of the DNA that we were already continuing. The bases in two strands are paired through hydrogen bonds, forming the base pairs. The bases in the two strands are paired through hydrogen bonds, forming the base pairs. The adenine bonds with the thymine, and cytosine bonds with the guanine. Adenine is forming two hydrogen bonds, and cytosine is pairing with guanine. It is forming the three hydrogen bonds. Purine comes opposite to pyrimidine, and pyrimidine comes opposite to purine. That is obviously obvious. This generates a uniform distance between the two strands. Next, we have to come up with the structure of the DNA. Structure of the DNA. The backbone is formed of the sugar and the phosphate. The nitrogenous bases are paired in between. These are the base pairs. And inside the backbone, आप देख सकते हो कि यहाँ पे क्या है, phosphate group है. This is the pentose sugar. Phosphate group and pentose sugar are linked to each other by 3-5' phosphodiester bond. These are the nitrogenous bases, and nitrogenous bases are attached to itself with the help of hydrogen bonds. Adenine pairs with thymine, and guanine pairs with the cytosine. That is, the purine always pairs with the pyrimidine, and pyrimidine pairs with the purine. This generates an appropriate uniform distance between the two. Next is the Chargaff's rule. Chargaff's rule was given up by the Erwin Chargaff. It tells that in DNA, the proportion of A is equal to T, and the proportion of G is equal to C. Therefore, A plus G is equal to T plus C. Chargaff's rule kya hota hai, students? Let me write you up. Chargaff rule was given by Erwin Chargaff. This helps us to find the amount of nitrogenous bases present in the DNA. Basically, there is a rule. This is known as the Chargaff's rule. इसके according क्या है students? जो adenine का amount है और guanine का amount है, that is equal to the sum of the adenines and the guanines amount is equal to the amount of thymine plus cytosine, or we can say
a plus g upon t plus c is equals to 1. This is a rule, and this rule helps us to calculate the amount of adenine and guanine, and this rule is known as the Chargaff's rule. Chargaff's rule was given by the Erwin Chargaff. So this is the basic concept, this is the main thing. The DNA. So students, next we are going to talk about the DNA. Phage bacteria. The 5-1-74, a bacteriophage, has 5-3-8-6 nucleotides. Hamare scientists ne, hamare human geneticists ne basically genetics ki study ki hai, various microorganisms ke upar, various organisms ke upar, and unse unhone kya nikala, ye rules nikale hain. That is the 5-1-74 bacteriophage has 5-3-8-6 nucleotides. The bacteriophage lambda has 4-8-5-0-2 base pairs. And E. coli has 4.6×10⁻⁶ base pairs. The haploid content of human DNA is 3.3×10⁻⁹ base pairs. This is the amount of the base pairs in various organisms in the haploid and diploid stage respectively. Ab aap dekh sakte ho ki agar ek bacteria chota hai. See students, ye har cell ki baat ki gayi hai. Haploid content of a human DNA. Haploid content मतलब एक haploid cell में कितने base pairs होते हैं? सिर्फ एक cell के अंदर, not the whole body. Cell तो सबके ही microscopic होते हैं. Either that is a viral DNA or a human DNA. और एनिमल डीएनए, सबके सेल्स क्या होते हैं? माइक्रोस्कोपिक होते हैं. बट फिर भी एडवांसमेंट की तरफ अगर हम देखें तो वायरल डीएनए है, उसका न्यूक्लियोटाइड अमाउंट कितना कम है. उसके बाद ई कोलाई का डीएनए भी कितना कम है, वेरी लेस इन कंपैरिजन टू द ह्यूमन डीएनए. बट अगर हम यूकैरियोटिक एंड प्रोकैरियोटिक के पर्सपेक्टिव से सोचें तो दैट इज ट्रू. वायरस इज नाइदर अ सेल, वो सेल ही नहीं है, नाइदर अ प्रोकैरियोटिक सेल नॉर अ यूकैरियोटिक सेल, इसीलिए उसमें इतने कम बेस पेयर्स हैं. बट ऑन द अदर हैंड बैक्टीरिया आर प्रोकैरियोटिक सेल्स एंड दे आर द प्रिमिटिव सेल्स, इसलिए उनका जो बेस पेयर अमाउंट है वो कंपैरेटिवली लेस है इन कंपैरिजन टू द यूकैरियोटिक सेल. एंड यूकैरियोटिक सेल्स के अंदर ह्यूमन बींग्स आते हैं, दे आर सेम, दे आर ऑलमोस्ट सिमिलर. सभी यूकैरियोटिक सेल्स जो होते हैं, दे आर ऑलमोस्ट सिमिलर इन देयर कैरेक्टरिस्टिक्स, बेस पेयर्स, नंबर्स एंड अदर थिंग्स. सो नाउ लेट अस सी लेंथ ऑफ द डीएनए. मतलब लेंथ ऑफ द डीएनए, डीएनए हमारा कितना लॉन्ग है, इज इक्वल्स टू number of base pairs into distance between the two adjacent base pairs. Length of DNA is equals to number of base pairs into the distance between the adjacent base pairs. Example, number of base pairs in human is equals to 6×6×10⁹. Hence, the length of DNA is equals to 6.6×10⁹ into 0.34×10⁻⁹. Students, ये हमने देखा था कि दो base pairs का जो distance है, that is 0.34. ये हमने कल calculate किया था structure of the DNA के अंदर.
वो नैनोमीटर में था, इसलिए मीटर में कन्वर्ट करने के लिए हमें इसको -9 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। एंड लेंथ ऑफ डीएनए, नंबर ऑफ डीएनए, नंबर ऑफ बेस पेयर्स से मल्टीप्लाई करेंगे, तो हमारा एवरेज आंसर क्या आ रहा है, 2.2 मीटर, कि हमारे डीएनए की लेंथ कितनी आ रही है, दैट इज 2.2 मीटर, एंड इट इज रियली रियली लॉन्ग। स्टूडेंट्स मीटर आपको पता ही है कितना लॉन्ग होता है, बट यही डीएनए जो है एक सेल के अंदर, एक न्यूक्लियस के अंदर प्रॉपरली कॉइल्ड है। एंड इकोलाई की अगर देखें, इकोलाई इज अ बैक्टीरियल सेल, मतलब एक बहुत ही यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है, ये तो बहुत ही प्रिमिटिव है, तो उसमें भी जो होते हैं दे आर 1.36 मिलीमीटर, और उसके भी न्यूक्लियस के अंदर इकोलाई का जो जेनेटिक मटेरियल है वो कॉइल्ड होता है। तो स्टूडेंट्स हमने यहाँ पे लेंथ को कैलकुलेट करना भी सीख लिया और बेस पेयर्स को कैलकुलेट करना भी सीख लिया। अगर हमारे पास बेस पेयर्स है, हम उसको रिस्पेक्टिव बेस पेयर लेंथ से मल्टीप्लाई करके होल डीएनए लेंथ निकाल सकते हैं। अगर हमारे पास होल डीएनए लेंथ है तो उसको बेस पेयर से, बेस पेयर डिस्टेंस से डिवाइड करके हम बेस पेयर नंबर निकाल सकते हैं। सो दिस इज द बेसिक थिंग बिटवीन दिस कंसेप्ट। नाउ द नेक्स्ट थिंग इज दैट वी हैव टू रीड अबाउट द पैकेजिंग ऑफ द डीएनए हेलिक्स। तो स्टूडेंट्स अभी हमने देखा कि हमारा जो डीएनए है दैट इज कंपैरेटिवली वेरी लॉन्ग, कंपैरेटिवली इतने ज्यादा लॉन्ग होने के कारण भी वो जो डीएनए है वो एक ही सेल के अंदर पैकेज प्रॉपरली पैक्ड है। हाउ इज दिस पॉसिबल? दिस इज पॉसिबल बिकॉज जो हमारा डीएनए हेलिक्स है वो बहुत ही प्रॉपरली, अप्रोप्रिएटली, तहजीब के साथ अच्छे से पैक किया जाता है। एंड दिस पैकेजिंग एंड प्रोसेसिंग इज अ वेरी इंपॉर्टेंट स्टेप इन द फॉर्मेशन ऑफ द न्यूक्लियस। तो पहले देखते हैं कि पैकेजिंग होती कैसे है। तो स्टूडेंट्स ये आपको हर एक पॉइंट को बहुत ही ज्यादा अच्छे से समझना है ताकि आप सभी क्वेश्चंस जो है इससे रिलेटेड अटेम्प्ट कर सको। इन प्रोकैरियोट्स दैट इज इकोलाई, इकोलाई इज अ काइंड ऑफ प्रोकैरियोट, द डीएनए इज नॉट स्कैटर्ड थ्रू आउट द सेल। डीएनए पूरे सेल के अंदर स्कैटर्ड नहीं होता, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसीलिए इसको पिंक कलर से हमने हाईलाइट किया है। डीएनए इज नेगेटिवली चार्ज्ड, सो इट इज हेल्ड विद सम पॉजिटिवली चार्ज प्रोटीन्स टू फॉर्म न्यूक्लियोइड। डीएनए होता क्या है, डीएनए क्या होता है, खुद तो नेगेटिवली चार्ज होता है लेकिन पॉजिटिवली चार्ज प्रोटीन्स के साथ पैक्ड होता है ताकि वो न्यूक्लियोइड बना सके। स्टूडेंट्स व्हाट इज न्यूक्लियोइड? न्यूक्लियोइड इज द डीएनए दैट इज प्रेजेंट इन द प्रोकैरियोट्स। एंड न्यूक्लियोलस क्या होता है? न्यूक्लियोलस इज द न्यूक्लियस इनसाइड द न्यूक्लियस दैट इज प्रेजेंट इनसाइड द यूकैरियोट्स। प्रिमिटिव जो डीएनए, प्रिमिटिव जो न्यूक्लियस ऑफ द प्रोकैरियोट्स होता है उसको हम क्या बोलते हैं? उसको हम बोलते हैं न्यूक्लियोइड। डीएनए खुद तो क्या है, नेगेटिवली चार्ज है, बट उसको होल्ड कौन करता है? सम पॉजिटिवली चार्ज्ड प्रोटीन्स, सो दैट वो पैकेजिंग ऑफ डीएनए को प्रॉपरली कर सके, वो पैकेजिंग में प्रॉपरली हेल्प कर सके। अब देखो स्टूडेंट्स दैट इफ द डीएनए इज If the DNA is negatively charged, of course, a positive substance, or we can say protein, of course a protein is needed to hold the DNA properly in place.
to hold the DNA properly in place. स्टूडेंट्स जैसे हमने देखा दैट हमारा डीएनए है वो 2.2 मीटर है और हमारा जो सेल है दैट इज माइक्रोस्कोपिक. एक इतने से सेल के अंदर इतना बड़ा धागा आ कैसे जाता है? कितना हाईली कंडेंस होगा, कितना भी हाईली कंडेंस हो कभी ना कभी तो खुलेगा ना, कभी ना कभी तो वो अनकॉइल होगा कुछ भी करके, लेकिन हमें क्यों नहीं पता चलता. और हमारे सेल, हमारा सेल इतने सारे बड़े डीएनए से बर्स्ट अप क्यों नहीं होता? जो लेंथ है चाहे ब्रेथ जितनी भी हो, लेकिन लेंथ तो लेंथ होती है ना. 2.2 मीटर इज अ रियली लॉन्ग नंबर है ना, तो हमारे सेल के कंपैरेटिवली. बट फिर भी वो सेल में इतने अच्छे से पैक्ड है कि हमें जो है कभी भी रियलाइज ही नहीं होता दैट हमारे सेल्स के अंदर डीएनए है एंड दैट डीएनए इज सो लॉन्ग. ठीक है, दैट इज बिकॉज ऑफ द पैकेजिंग मटीरियल, बिकॉज ऑफ द होल्डिंग कैपेसिटी ऑफ द प्रोटीन्स. तो इसको आगे हम पढ़ते हैं दैट व्हाट इज द कंसेप्ट. द बेसिक कंसेप्ट ऑफ पैकेजिंग ऑफ डीएनए इज दैट इन यूकेरियोट्स देयर इज अ सेट ऑफ पॉजिटिवली चार्ज्ड बेसिक प्रोटीन्स कॉल्ड हिस्टोन. स्टूडेंट्स आपको हिस्टोन के बारे में याद रखना है दैट हिस्टोन्स आर पॉजिटिवली चार्ज्ड, दे आर बेसिक. हिस्टोन्स पॉजिटिवली चार्ज्ड होने के साथ साथ क्या है, बेसिक प्रोटीन भी है. उनकी नेचर क्या है, न्यूट्रल नहीं है, एसिडिक भी नहीं है, बेसिक है. हिस्टोन्स आर रिच इन पॉजिटिवली चार्ज्ड बेसिक अमाइनो एसिड रेसिड्यू लाइसिन्स एंड आर्जिनिन्स. जो अमाइनो एसिड लाइसिन्स एंड आर्जिनिन है दे आर बेसिक. स्टोन जो है लाइसिन्स एंड आर्जिनिन में एनरिच्ड है, थस स्टोन प्रोटीन्स आर आल्सो बेसिक. एंड बेसिक होने के साथ साथ दे आर आल्सो हैविंग द पॉजिटिव चार्ज. ड्यू टू द प्रॉपर्टी ऑफ द पॉजिटिव चार्ज ऑफ द हिस्टोन प्रोटीन्स वी आर हैविंग अ प्रॉपरली पैक्ड कॉइल्ड डीएनए just because of the histone proteins. अगर ये histone proteins नहीं होंगे तो हमारा क्या कर जाएगा, हमारा धागा जो है वो खुल जाएगा और हमारा सेल जो है वो खराब हो जाएगा. So histones form a histone octamer. कितने histones हैं students? 8 histones हैं. 8 histones इस type से attached होते हैं कि वो क्या बनाते हैं, octamer बनाते हैं. Octamer means they are 8 in number and they are present in the octamer shape. So, ab dekho students, this is a ball-like structure and this is basically histone. Ye kis kin kitne histone se bana hua hai? 8 histone se bana hua hai. Isme in 8 histone mein se kaun-kaun se histones hai? H2A, H2B, H3 and H4. ये कितने, ये वाले हिस्टोन्स जो हैं वो प्रेजेंट हैं. दिस इज अ बॉल लाइक स्ट्रक्चर, बॉल लाइक पॉजिटिव स्ट्रक्चर एंड डीएनए जो है दैट इज रैप्ड अराउंड दिस बॉल लाइक स्ट्रक्चर. डीएनए जब इस बॉल लाइक स्ट्रक्चर के अराउंड रैप हो जाता है तो वो निकल नहीं पाता है बिकॉज ऑफ द चार्ज अट्रैक्शन, जो चार्ज इंटरेक्शन जो इनमें प्रेजेंट होती है. नेगेटिवली चार्ज डीएनए इज रैप्ड अराउंड हिस्टोन ऑक्टोमर to give nucleosome. Student, this thing is known as the nucleosome. Octamer ke around jo hamara DNA binded hai, DNA wrapped hai, usko hum kya bolte hai? Nucleosome. ये था हमारा प्रोकैरियोटिक्स के अंदर जो पैकेजिंग थी वो इस टाइप से होती है. न्यूक्लियोसोम के अराउंड क्या होता है, हमारा चार्ज नेगेटिवली चार्ज डीएनए पैक्ड होता है. और यूकेरियोट्स के अंदर स्टूडेंट अ टिपिकल न्यूक्लियोसोम कंसिस्ट ऑफ 200 बेस पेयर. मतलब एक जो ऑक्टामर है, वन ऑक्टामर जस्ट होल्ड 200 बेस पेयर्स. और हमारे कितने बेस पेयर्स है, 6.6 into 10 raised to power 9 base pairs divided by 200. तो हमारे में कितने न्यूक्लियोसोम्स होंगे,
students, it is very easy to calculate, that is 3.3 into 10 raised to power 7, or we can say 33 into 10 raised to power 6. Therefore, the total number of nucleosome in human is 33 into 10 raised to power 6. Hanji. Next thing is, nucleosome constitute the repeating unit to form chromatin. Chromatin is a thread-like stained bodies. Nucleosome in chromatin is equals to beads on string. Students, chromatin में हमारा DNA भी आता है, साथ ही साथ histones भी आते हैं. और अगर हम chromatin को लगा के stain करके देखें, तो हमारे पास ये मोतियों जैसा structure है. ये मोतियों के ऊपर धागा चढ़ा हुआ है, ठीक है, DNA का धागा चढ़ा हुआ है. एक मोती के ऊपर कितने बेस पेयर्स आ रहे हैं? 200 बेस पेयर्स आ रहे हैं. एक मोती का नाम क्या है? दैट इज न्यूक्लियोसोम. एंड जब हम पूरे डीएनए को क्रोमैटिन मटेरियल बोलते हैं, एंड जब हम क्रोमैटिन मटेरियल को स्टेन करके देखते हैं, तो हमारे पास जो स्ट्रक्चर आता है, दैट इज बीड्स ऑन स्ट्रिंग. मतलब बीड्स ऑन स्ट्रिंग के जैसे, जैसे धागे के ऊपर बीड्स लगाए होते हैं, हमने मोती लगाए होते हैं, वैसा स्ट्रक्चर हो जाता है इनका. अब स्टूडेंट्स, ये देखो कॉइलिंग होती कैसे है. बेसिकली ये हमारा डीएनए है, ये डीएनए शुरू हो रहा है, ये डीएनए हाईली कॉइल्ड हो गया, कॉइल्ड हो गया, कॉइल्ड हो गया. फिर ये क्या बन गए? हमारे न्यूक्लियोसोम. न्यूक्लियोसोम हिस्टोन्स के बने हैं. एक न्यूक्लियोसोम में 8 हिस्टोन प्रोटीन्स होते हैं. हिस्टोन प्रोटीन्स आर नेगेटिवली चार्ज एंड डीएनए इज द सॉरी हिस्टोन प्रोटीन्स आर पॉजिटिवली चार्ज एंड डीएनए इज द नेगेटिवली चार्ज. उसके बाद ये रैप होता रहता है, रैप होता रहता है, अल्टीमेटली ऐसा स्ट्रक्चर बनाता है. और भी ज्यादा हाईली कंडेंस होके एक ऐसा स्ट्रक्चर बना रहा है, क्रोमोसोम वाला स्ट्रक्चर बना रहा है. तो क्रोमोसोम को अगर हम तोड़ के देखते हैं बेसिकली, तो हमारे पास सुपर कॉइलिंग, सुपर कॉइलिंग को अनकॉइल करते रहते हैं, अनकॉइल करते रहते हैं, तो न्यूक्लियोसोम्स मिलते हैं. न्यूक्लियोसोम्स में हमें डीएनए मिलता है. और जब इस क्रोमैटिन मटेरियल को हम स्टेन करके देखते हैं, तो हमें बीड्स इन द स्ट्रिंग लाइक स्ट्रक्चर आ रहा है. दैट इज नथिंग बट द पैक्ड डीएनए अराउंड द न्यूक्लियोसोम्स और अराउंड द हिस्टोन प्रोटीन्स. इसमें आपको ये चीज बहुत ही इंपॉर्टेंटली याद रखनी है, दैट हिस्टोन्स का जो चार्ज है दैट इज पॉजिटिव एंड जो डीएनए का चार्ज है दैट इज नेगेटिव. ड्यू टू द चार्ज इंटरेक्शन एंड अट्रैक्शन, जो हमारा डीएनए है वो कभी भी लूज अप नहीं होता है, वो प्रॉपरली पैक्ड ही रहता है, चाहे वो क्रोमोसोम फॉर्म में है, चाहे वो क्रोमैटिन फॉर्म में है. क्योंकि क्रोमोसोम फॉर्म में तो हमारा डीएनए सिर्फ तब आता है जब सेल ने डिवाइड करना होता है, एल्सवेयर तो वो हमेशा क्रोमैटिन फॉर्म में रहता है. लेकिन क्रोमैटिन फॉर्म के अंदर भी वो हाईली कॉइल्ड ही होता है एंड कोई भी खुलने के चांसेस नहीं होते. तो स्टूडेंट्स, आपको ये क्वेश्चन आ सकता है that what is beads on string model or what is beads on string structure. तो beads on string वाला अगर question आपको आया, आपको कुछ नहीं लिखना, आपको सिर्फ इतना लिखना है that the DNA is packed in such a way that it is wrapped around the histone octamer. Histones are positively charged, DNA is negatively charged. Thus, the DNA never leaves up the histone proteins. Whenever we stain the chromatin material, we get the beads on the string-like structure. That is the structure of the packed DNA. ठीक है स्टूडेंट्स, अगर कभी भी क्वेश्चन आ गया आपको, तो आपने यही चीज लिखनी है. इससे आगे नहीं जाना, इससे पीछे नहीं जाना, ठीक है. इतना एप्रोप्रिएट है 3 marks के क्वेश्चन में, 3 marks लेने के लिए. Now at last we have that chromatin is packed into chromatin fiber. Then chromatin fibers are coiled and condensed at the metaphase stage and they form the chromosomes.
क्रोमैटिन है, क्रोमैटिन नॉर्मली पैक्ड रहता है हिस्टोन ऑक्टोमर्स के अराउंड, और क्या बनाता है, क्रोमैटिन फाइबर्स। ये क्रोमैटिन फाइबर्स है ये कॉइल एंड कंडेंस हो जाते हैं मेटाफेज स्टेज के अंदर, एंड ये क्या बना लेते हैं, हमारे क्रोमोसोम। तो हाई लेवल पैकेजिंग ऑफ क्रोमैटिन रिक्वायर्स नॉन हिस्टोन क्रोमोसोमल प्रोटीन्स। अगर इससे भी हायर लेवल की पैकेजिंग हमें करनी है तो वी शुड हैव द नॉन हिस्टोन क्रोमोसोमल प्रोटीन्स। ये जो हमारे पास प्रोटीन्स हैं, दे आर द हिस्टोन प्रोटीन्स ड्यू टू देयर स्ट्रक्चर्स। लेकिन इससे भी हाई लेवल की अगर पैकेजिंग करनी है तो हमें नॉन हिस्टोन प्रोटीन्स को लेना होगा। नेक्स्ट इज द स्टूडेंट्स यू क्रोमैटिन एंड हेटरोक्रोमैटिन। अवर क्रोमैटिन इज ऑफ टू टाइप्स, द यू क्रोमैटिन एंड द हेटरोक्रोमैटिन। यू क्रोमैटिन इज लूजली पैक्ड ट्रांसक्रिप्शनली एक्टिव रीजन ऑफ क्रोमैटिन, एंड ये लाइट कलर का होता है, कंपैरेटिवली लूज होता है, बट नॉट दैट लूज कि वो मतलब लूज तो हो ही नहीं सकता ना, क्योंकि लूज तो है ही नहीं, अगर लूज होगा फिर तो वो निकल जाएगा। कंपैरेटिवली लूज टू द हेटरोक्रोमैटिन, एंड अगर लूज है थोड़ा सा, इसी वजह से ट्रांसक्रिप्शन है जो यूक्रोमैटिन के अंदर इजीली हो पा रही है। एंड हेटरोक्रोमैटिन, हेटरोक्रोमैटिन इज डेंसली पैक्ड इनएक्टिव रीजन ऑफ क्रोमैटिन, इट स्टेन्स डार्क। इनएक्टिव रीजन क्यों है, क्योंकि स्टूडेंट्स अगर इसमें ट्रांसक्रिप्शन ही नहीं हो रही है तो वो अपने आप ही क्या है, अपने आप ही ये इनएक्टिव है और ये कंपैरेटिवली डार्क है। स्टूडेंट्स दिस क्वेश्चन इज रियली रियली वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। द टाइप्स ऑफ क्रोमैटिन मटीरियल, यूक्रोमैटिन एंड हेटरोक्रोमैटिन के डिफरेंसेस आपको बहुत बार पूछे जाते हैं, दैट इज रियली रियली इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। प्लीज इसको ध्यान से पढ़ना, प्लीज इसको ध्यान से समझ के करना। स्टूडेंट्स आपको ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, व्हाई डज हेटरोक्रोमैटिन स्टेन डार्क इन कंपैरिजन टू द यूक्रोमैटिन। यूक्रोमैटिन से डार्क इसलिए होता है बिकॉज यूक्रोमैटिन इज कंपैरेटिवली लूजली पैक्ड, लूजली पैक्ड है तो वो डेंस नहीं होगा, अगर डेंस नहीं होगा तो वो डार्क स्टेन नहीं लेगा, ठीक है। इसलिए जो यूक्रोमैटिन होता है दैट इज नॉट टेकिंग अप द डार्क स्टेन, बट हेटरोक्रोमैटिन है वो कंपैरेटिवली क्या करता है, डार्क स्टेन लेता है। ओके स्टूडेंट्स, सो दैट वाज ऑल अबाउट टुडेज टॉपिक, आई होप यू गॉट इट। नेक्स्ट वी हैड ऑलरेडी डिस्कस्ड, हमने डिस्कस कर लिया है द सर्च ऑफ जेनेटिक मटीरियल, डीएनए की सर्च कैसे हुई थी, अबाउट द मॉडल्स एंड अबाउट द जो भी एक्सपेरिमेंट्स परफॉर्म किए गए थे माइस के ऊपर एंड अदर थिंग्स के ऊपर, वो हम ऑलरेडी पिछले चैप्टर में डिस्कस कर चुके हैं। सो उससे बाद हम नेक्स्ट ट्रांसक्रिप्शन ट्रांसलेशन एंड रेप्लिकेशन का पार्ट जो है वो शुरू करने जा रहे हैं। Okay students, so that was all for today. I hope you got it and I hope you liked the video. Thanks for watching. Have a nice day. Thank you.